यहाँ पे हमने पैन में थोड़ा सा तेल ले लिया है और उसमें हम अनियन, टमाटो, ग्रीन चिली और थोड़ा सा गार्लिक हम सौते कर लेंगे और उसको थोड़ा धीमी आंच पे हम अच्छे से सौते होने देंगे जब तक उनका कलर थोड़ा सा ब्राउन नहीं हो जाता, ताकि हम उसकी अच्छी सी पेस्ट बना सकें। उसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा सा नमक सो दैट वो अच्छे से ब्राउन हो जाए कलर में। उसके बाद हमने एक प्लेट में ठंडा होने के लिए रख दिया है। जब ये सब मसाला ठंडा हो जाएगा तो हम मिक्सर में उसको पीस लेंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा खड़ा मसाला डाल देंगे। उसी पैन में हम वो सब चीज़ें करेंगे। उसके बाद हम उसमें पीसा हुआ मसाला डाल देंगे। ये मसाला हमें अच्छे से भून लेना है जब तक कि वो अच्छे से तेल ना छोड़ ले। उसके बाद हम उसमें थोड़े मसाले ऐड करेंगे, जिसमें हम घर का बनाया हुआ मसाला, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी हल्दी हम उसमें डाल देंगे। ये सब अच्छे से मिक्स हो जाए तब तक हमको इसको चलाते रहना है। उसके बाद ये मेरा थोड़ा सा पर्सनल नुस्खा है, जो कि मुझे बीच में थोड़ा सा कोरिएंडर डालना पसंद है, तो मैं इसमें डाल देती हूँ ताकि एक अच्छा सा फ्लेवर छोड़े ग्रेवी। उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं उबाले हुए चने, छोले। उसके बाद हम इसको अच्छे से ग्रेवी को अच्छे से छोलों के साथ मिक्स कर रहे हैं ताकि एक अच्छे से कंसिस्टेंसी बनी रहे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी ग्रेवी कितनी अच्छे से घुल गई है छोलों में। इसको हम अच्छे से कोरिएंडर के साथ फिर से गार्निश कर रहे हैं और हमको इसे अच्छे से एक मीडियम आंच पे थोड़ी देर तक पकाना है सो दैट ग्रेवी अच्छी तरीके से पक जाए। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारे छोले बिल्कुल अच्छी तरह से पक गए हैं और अच्छी स्मेल भी आ रही है। तो हमारे गर्मा गर्म छोले तैयार है। आप इन छोलों को राइस के साथ या फिर रोटी